हेलो दोस्तों, मेरा नाम ईशान और मैं आपको हेलीकॉप्टर अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। तो ये है मेरा हेलीकॉप्टर जो मैं फ्लिपकार्ट से रिप्लेस किया है। और मैं रिप्लेस किया है ये भी बताता हूँ क्यों। मैं जो हेलीकॉप्टर था ना वो फ्लाई नहीं कर रहा था अच्छे से, तो इसको रिप्लेस करके ले लिया। जब मैं इसको फ्लिपकार्ट से रिप्लेस कर रहा था इसका प्राइस भी बहुत अच्छी आ रहा था। चलिए दोस्तों, इसका अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर जो लिखा एक्सप्लेन है, और इंडोर और आउटडोर भी उड़ा सकते हैं आप, और कूल लाइट दी गई है और 3D फ्लाइंग लिए है। और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं। और यहाँ पर ही वो वही है इंडोर फ्लाइंग। और मैं रेड नहीं लिया क्योंकि मेरे रेड से नफरत है। यहाँ भी वही है। और इसका ये रिमोट है। चलिए दोस्तों, इसका मैं बेच करके इसका बंद कर देती हूँ। चलिए दोस्तों, मैं बाहर कर लेती हूँ ऐसे। हाँ, ये कर गया। चलिए दोस्तों, ये है इसका चार्जर जो चार्ज होता है, और इसको हम पास में रख देते हैं। और ये है रिमोट जो इसके कंट्रोल करते हैं। और ये ऑफ ऑन और लैंड का, और ये ऑफ का। और यहाँ पर स्विच नहीं दिया गया, ये ऐसे बैटरी लगाना चाहिए। ये लाइट है इस रिमोट का। ये दोस्तों, हम रिमोट को बाद में पास में रखते हैं। और ये है जो हम दिखा रहे थे, ये है हमारा हेलीकॉप्टर। ये है यहाँ पर एक बड़ी स्विच दी गई है, इससे लाइट जलती है और ऑन ऑफ होता है। इसमें इस रिमोट में बैटरी नहीं है, रिमोट में बैटरी लगा देते हैं। यहाँ पर ये ऐसे कर कर ये रिमोट की बैटरी जो है, और मैं इसको बाहर से खरीद कर लगा देता है। और इसमें जो गन है वो गिर गया था, वो कोई बात नहीं, चलेगा फिर भी। चलिए दोस्तों, इसको लोड कर लेते हैं।